हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बर्ड फ्लू के बारे में। बर्ड फ्लू की बीमारी एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस H951 की वजह से होती है। ये वायरस आमतौर पर मुर्गियों और टर्की जैसे पक्षियों में पाई जाती है। ये वायरस पक्षियों के अलावा इंसानों को भी अपना शिकार बनाती है। ये वायरस इतना खतरनाक होता है कि इससे इंसान और पक्षियों की मौत भी हो सकती है। अभी तक बर्ड फ्लू का बड़ा कारण पक्षियों को ही माना जाता है, लेकिन कई बार ये इंसान से इंसान को भी हो सकता है। फैक्ट्स वाले वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें ब्रेन वेव्स को।